نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم انه جبرائيل اتاكم يعلمكم دينكم درود پاک پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعدل جود الكرم وعلى وصحبه وبارك وسلم علم دین سیکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دیا ہے. جو باتیں فرض ہیں ان کو تو سیکھنا فرض ہے, جو باتیں واجب ہیں ان کو سیکھنا واجب ہے, سنتوں کو سیکھنا یہ سنت ہے. یہ اجتماع سنی دعوت اسلامی کا عالمی سطح پر قائم کیا جاتا ہے تاکہ لوگوں کو دین کی باتیں بتائیں, رسول اللہ کی سنتیں سکھائیں, ان کے مطابق آپ لوگ عمل کریں. علم ایک روشنی ہے, جہاں علم ہوتا ہے وہاں سے جہل کی تاریکی دور ہو جاتی ہے, اور جہاں علم نہیں ہوتا وہاں پہ تاریکی ہی تاریکی اور اندھیرا ہی اندھیرا رہتا ہے. اس کی وجہ سے بڑے بڑے مسائل الحمدللہ حل ہوتے ہیں اور لوگوں کو آسانیاں حاصل ہوتی ہیں. تو آپ لوگوں کو اس اجتماع گاہ سے پہلا اور ضروری پیغام یہ ہے کہ علم سیکھیں, اپنے بچوں کو علم سکھائیں. آپ علم سیکھیں گے, علم سکھائیں گے اور اس کے مطابق عمل کریں گے اور عمل کرائیں گے تو انشاءاللہ آپ کی قوم, آپ ترقی کریں گے اور فلاح و بہبود کے راستے پر چلیں گے. جب تک ہماری قوم علم سیکھتی رہی اور علم سکھاتی رہی, آگے بڑھتی رہی, اور جب سے علم سے دوری ہوتی گئی تو جیسے جیسے دوری ہوتی گئی ایسے ایسے ہم لوگ ترقی کے راستوں سے بھی دور ہوتے گئے. ہمیں چاہیے کہ آگے بڑھیں اور ترقی کے راستوں پر چلیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ علم سیکھیں. جی اجازت ہے میں شروع کروں. پہلا سوال یہ آیا ہے کہ کیا حج اور عمرہ کرنے کے لیے بینک سے لون لیا جا سکتا ہے؟ حج اور عمرہ کرنے کے لیے جی بینک سے لون لینے کی اجازت ان لوگوں کے لیے ہے جو انکم ٹیکس سے بچنا چاہتے ہیں یا کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کہ اس کام سے ان کا بھلا ہو. مثلاً کوئی تجارت کرنا چاہتے ہیں تو تجارت میں ان کا بھلا ہوگا, نفع ہوگا, یا ڈاکٹر پیتھالوجی قائم کرنا چاہتا ہے, پیتھالوجی خوب چلتی ہے تو اس میں اس کا بھلا ہوگا. کرائے کے مکان میں رہتے ہیں تو لون لیتے ہیں تاکہ مکان اپنا ہو جائے گا تو کرایہ کی زحمت سے بچ جائیں گے. تو ایک کام جس میں دنیاوی بھلا ہوتا ہے, فائدہ ہوتا ہے, اس کے لیے ہم لوگ اجازت دیتے ہیں. ان کاموں میں لون لینے سے کیا ہوتا ہے, حکومت کا بھی بھلا ہوتا ہے اور جنتا کا بھی بھلا ہوتا ہے. حکومت کا بھلا یہ ہوتا ہے کہ آپ لیتے ہیں اور کماتے ہیں تو کچھ بڑھا کر دے دیتے ہیں, اور آپ کا بھلا یہ ہوتا ہے کہ آج آپ نے لے کر کے کام جو کام کر لیا تو وہ کل کے حساب سے بہت سستا ہو گیا. اگر دو سال بعد کا جوڑیں گے تو آج آپ نے جو کچھ دیا یہ کم ہوگا اور کل آپ اپنی جیب سے جو دیں گے وہ زیادہ ہوگا. تو کام وہ کرنا چاہیے جس میں حکومت کا بھی بھلا ہو اور آپ کا بھی بھلا ہو. عمرہ کرنا یہ کوئی ضروری کام نہیں ہے, حج نفل کرنا یہ بھی کوئی ضروری کام نہیں ہے, یہ مستحب ہے. تو مستحب کام کرنے کے لیے اپنے کو زیر بار کرنا یہ مناسب نہیں ہے. کیا حکومت سے یا حکومت کے بینکوں سے یا عوام سے یا مہاجر سے ہم اس کے لیے لون لینے کی اجازت نہیں دیتے. جی عمرے کے تعلق سے کل ایک سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آج کل کے حالات میں
सिवाय उम्रे की एहराम की चादरों के अंदर जाने की इजाज़त मताफ़ में नीचे नहीं है, तो आपने फरमाया था कि चूँकि अगर उम्रा नहीं कर रहा है और सिर्फ चादरें पहन के जाता है तो झूठ होगा और इसलिए वो ऐसा नहीं करना चाहिए। हाँ, झूठ भी पहले नंबर पर फरेब है। फरेब है जी, कि जो इंतजाम वाले लोग हैं, जैसे पुलिस है जी, तो ये समझेंगे कि ये उम्रा के लिए आ रहा है। हाँ, यही समझते ये समझते हैं वो, तो फरेब हुआ जी, और इस फरेब में झूठ भी छुपा हुआ है जी, तो फरेब भी है और झूठ भी है, और झूठ फरेब ये दोनों नाजायज़ है। और हरम शरीफ का मामला ये है, वहाँ कोई एक नेकी करे तो अल्लाह ताला एक नेकी पर 100,000 नेकी का सवाब देता है जी, अगर कोई गुनाह करेगा तो 100,000 गुनाह भी हो जाएगा, 100,000 गुनाह भी होगा। और उमरा करना क्या है, अभी मैंने बताया आप लोगों की मुस्ताहब है। मुस्ताहब का मतलब क्या हुआ कि करेंगे तो सवाब मिलेगा और नहीं करेंगे तो आपसे कहीं पूछा नहीं जाएगा कि उमरा तुमने क्यों नहीं किया, गुनाह नहीं है। तो जब इसका कोई गुनाह नहीं है, आखिरत का सवाब ही सवाब है, तो वो काम क्यों करें जिसमें गुनाह हो जी, झूठ हो, फरेब हो, तो हम उसकी इजाज़त नहीं देते हैं। आप लोग ऐसा ना कीजिएगा। हाँ, अगर कोई ये चाहता है कि नीचे ही से उमरा करे, नीचे ही से तवाफ़ करे, तो उसके लिए ये इजाज़त है कि उमरे का इहराम बांध कर जाए और पहले जितना भी तवाफ़ करना हो, 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 1 हफ़्ता, खूब जी भर कर तवाफ़ करे, 8 तवाफ़, 10 तवाफ़ रोज़ करे। और जब ये हो कि हम जी भर कर तवाफ़ कर चुके हैं, तो आखिर में उमरा करके और इहराम से बाहर हो जाए, यानी वो इहराम में ही रहे, इहराम ही में रहे। अच्छा, अभी उमरे का तवाफ न करे, नहीं, उमरे का तवाफ न करे, इहराम ही में रहे। क्या वो जाते ही जो पहले तवाफ करेगा, हाँ, वो उमरे ही का नहीं होगा पहला जो करेगा? नियत और जरूरी, नियत उसकी क्या है? अच्छा, अगर उसकी नियत उमरे की तवाफ की है तो उमरा होगा, हाँ, और नियत नफल तवाफ की है तो नफल तवाफ होगा। अच्छा, यहाँ नियत का एतबार हो, नियत जरूरी है, वक्त का नहीं होगा कि वक्त नहीं, नियत जरूरी है। अच्छा अच्छा, तो नियत अगर नफली की है तो नफली पहले भी कर सकता है, पहले भी कर सकता है। कल जो आपने बताया था कि एक तवाफ उसने उमरे का कर लिया, उसके बाद भी कर सकता है। वो सवाल में आपने पूछा था जी कि उमरे का तवाफ कर लिया जी, हाँ, वही मैं कह रहा हूं, तो मैंने बताया कि तो भी हो सकता है। अच्छा, एक सूरत ये पूछी है कि तवाफ भी कर लिया, सही भी कर ली और अभी हल्क नहीं हाँ, और वापस अंदर आने का मौका मिल गया, हाँ, तो कर सकता है, कोई बात कर नहीं। सकता है, जब तक हल्क नहीं किया, बाल नहीं मुड़ाया जी, तब तक वो इहराम में है, इहराम में है, 10 दिन भी रह सकता है। अच्छा अच्छा, लेकिन वो इहराम की पाबंदियाँ बर्दाश्त करनी, इहराम की पाबंदियाँ बर्दाश्त करनी पड़ेगी। फिर वो शरबत खुशबू वाला नहीं, नहीं नहीं, वो कुछ नहीं, खुशबू नहीं लगा सकता, नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं जी, यानी वो पाबंदी रखे, सारी पाबंदियाँ करनी पड़ेगी। हाँ, ये अच्छा तरीका, अब हर तरफ से फायदा तो नहीं मिलेगा ना, एक तरफ से कुछ पाबंद अपने कीजिए, दूसरी तरफ से नफा उठाइए। हाँ, वो इसलिए पूछ रहा हूँ हजरत के ऊपर से जो तवाफ़ करने वाला मामला है वो इतना लंबा है कि हर आदमी के बस की बात नहीं है कि वहाँ कसरत से तवाफ़ कर सके। अब वो बेचारा जाता है इतना खर्च करके, अच्छा हर कोई बार बार जाने का इतना उसके पास सामान भी नहीं होता, तो मुश्किल से बेचारा गया है और वो ये सोच रहा है कि अब यहाँ बैठ के सिर्फ बैठा ही रहूँगा मैं, मुझसे लंबा तवाफ़ भी नहीं हो पाएगा, नीचे इसलिए नहीं जा पा रहा हूँ कि बार बार उम्रे की नियत करनी पड़ेगी, मुझे इतने उम्रे करने की भी ताकत नहीं है, तो इसलिए ये सवालात सामने आते हैं। हाँ, एक चीज़ मुझे याद आती है जी, हमारे उलमा ने लिखा है कि जिसमें मशक्क़त ज़्यादा उसमें अज्र और सवाब ज़्यादा जी, तो अगर ऊपर से तवाफ़ करने में मशक्क़त ज़्यादा है तो जनाब आपको सवाब भी ज़्यादा है। अच्छा, हाँ, ये नहीं है कि खाली चलना ही, तो ये है कि काबे से जितना करीब हो के करे उतना अफजल है। हाँ, जब मजबूरी ना हो, जब मजबूरी ना हो। हाँ, अब यहाँ मजबूरी है जी, इसमें क्या है, ये मजबूरी भी हमने और आपने ही पैदा की है। पहले लोग कम जाते थे तो इजाज़त रहती थी, अब क्या है, जिन्हें अल्लाह ने नवाजा है 2-2 बार, 4-4 बार, 8-8 बार जाते हैं। अब ऐसे अगर 10-12 हज़ार लोग चले जाएँ और इससे ज़्यादा लोग जाते हैं और बार बार जाते हैं तो मजमा तो बढ़ेगा ही। जी हाँ, मजमा तो बढ़ रहा है। और पहले जो है हज के सिवा कुछ ही दिनों के लिए उमरा खुलता था, अब मुकम्मल खुलता है, इसलिए भीड़ बहुत ज़्यादा रहती है। और अब हुकूमत भी ये चाहती है कि ज़्यादा लोग आएँ। हाँ, हुकूमत भी चाहती है ज़्यादा लोग आएँ जी, तो जब ज़्यादा लोग जाएँगे
और सब के सब नीचे रहेंगे तो बहुत दिक्कतें पैदा हो जाएंगी। जी जी। तो इसलिए एक उसूल बना दिया कि इस तरह के जो लोग हैं ऊपर जाए और इस तरह के जो लोग हैं वो नीचे रहें। अच्छा, ये तो मक्के की बात हुई। हाँ। मदीना मुनव्वरा में ये हुआ है कि रियाजुल जन्ना में जाने के लिए नमाज़ पढ़ने के लिए पहले तो हम लोग कभी भी चले जाते थे, आपने भी देखा है। फिर ये हुआ जब कोविड आ गया तो उसके बाद उन्होंने वो नुसुक जो ऐप आता है उस पर अपॉइंटमेंट लेकर जिस दिन आपको वक्त दिया जाए तो उस वक्त आप 15-20 मिनट के लिए आधे घंटे के लिए अंदर बारी बारी से छोड़ते हैं ग्रुप बना करके, उसमें लोगों को सहूलत भी हो जाती है। अब ये हुआ है कि एक साल में एक ही मर्तबा आपको अपॉइंटमेंट मिलेगा। अच्छा अच्छा। हाँ, अब दूसरी बार आप जाएंगे तो रियाजुल जन्ना के अंदर जाने का अपॉइंटमेंट आपको नहीं मिलेगा। तो अब उसके लिए लोग कुछ दूसरे रास्ते निकाल लेते हैं। जी जी जी। कभी किसी दूसरे के नाम पे चले जाते हैं, अब जो भी अलग अलग ट्रिक्स लोग करते होंगे, तो इसका क्या हल? नहीं, ये नहीं करना चाहिए। जी। हुकूमत ने जब एक कानून बना दिया तो हमें हुक्म यह है कि हम जिस मुल्क में भी रहते हैं, दुनिया में जहाँ भी रहते हैं और जिस मुल्क में भी रहते हैं, तो वहाँ की हुकूमत का जो कानून है हम उस कानून के पाबंद आद हैं। यानी हमने ये आद कर रखा है कि यहाँ के दस्तूर की पाबंदी करेंगे। हम जब वहाँ गए वीज़ा लेकर तो वीज़ा का मतलब ये हुआ कि इस मुल्क का जो कानून है हम उसकी पाबंदी करेंगे। हम वीज़ा लेकर ही हमने आद कर लिया, वादा कर लिया। तो अगर इसके ख़िलाफ़ हम करते हैं कोई हीला हवाला के ज़रिए या फरेब के ज़रिए, तो हम गोया अहद शिकनी कर रहे हैं, अहद शिकनी कर रहे हैं, अहद को तोड़ रहे हैं, अपने किए हुए वादे को तोड़ रहे हैं। ये जायज़ नहीं है। अच्छा, अगर एक मरतबा वो मौका देते हैं रियाजुल जन्नत में जाने का, तो ये भी हमारी किस्मत की मेराज है। हमारी किस्मत की ये भी मेराज है। हम जाएँ, एक ही मरतबा जाएँ ताकि आपके दूसरे भाइयों को भी मौका मिलता रहे। अगर आप बार बार जाएँ और आपके 10 बार जाने की वजह से कोई 10 बार वापस हो जाए और वो महरूम रह जाए, तो ये तो अच्छा नहीं है ना। ऐसा काम कीजिए, वो काम कीजिए कि आपको भी रियाजुल जन्नत में जाने का मौका मिले, आपके दूसरे भाइयों को भी मौका मिले। तो उन्होंने जो इंतज़ाम कर रखा है उस इंतज़ाम को जारी रहने दीजिए, उसके मुताबिक अमल कीजिए, उसको तोड़िए नहीं। जी, बात समझ में आ गई होगी सबके। मरे हुए शख्स के अकीके का क्या हुक्म है? अकीका है क्या चीज़, इसको समझना चाहिए। जी। अल्लाह ताला ने मसलन औलाद की नेमत दी और उसे ज़िंदगी की नेमत बख्शी। अल्लाह ने औलाद की नेमत दी और ज़िंदगी की नेमत बख्शी, इसके शुक्रिया में अकीके के लिए जानवर ज़बह किया जाता है। और जो मर गया तो ज़िंदगी की नेमत उसे छिन गई, तब अब वो अकीका किस चीज़ का करेंगे? जो मर गया, मर गया उसकी तरफ से अकीका नहीं है। जन्नत में जाने की खुशी में? हाँ, जन्नत में जाने की खुशी में वो ज़बह करे, लोगों को खिलाए, वो अकीका नहीं, वो दावत है। दावत है, वो दावत कर सकता है तो आपको सवाब मिलेगा, सदका करेंगे भला दूर होगी, लेकिन अकीका उसको नहीं कहेंगे। जी। अकीका जिंदों की तरफ से होगा, मुर्दों की तरफ से नहीं होगा। अच्छा, इस पर एक बात याद आई मुझे जहन में। दावत आपने फरमाया, आला हज़रत का जो एक जो रिसाला है दावत मैयत, तो उसमें जिस दावत से मना किया है वो कौन सी दावत है? दावत मैयत। हाँ। माशाल्लाह, मुताला आपका वसी है। मैयत की दावत से मुराद ये होता है कि शादियों के तौर पर धूमधाम से जिसका इंतज़ाम किया जाए, तो ये नाजायज़ है, क्योंकि मौका तो गमी का है और आप शादियों की तरह से धूमधाम कर रहे हैं, यानी किसी के मरने पर आपको खुशी हो रही है, तो ये शरीयत नाजायज़ करार देती है। एक शख्स मर गया, उसकी बीवी बेवा हो गई, उसके बच्चे यतीम हो गए और आप शादियों की तरह से धूमधाम कर रहे हैं, ये नाजायज़ है। और अगर इस साले सवाब के नियत से
खाना पकाएं और लोगों को बुलाकर खिला दें तो ये जायज़ है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अमीर गरीब, आलिम जाहिल, सब इसको खा सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो ये जो खाना पकाएंगे वो किसके पैसों से पकाएंगे? वो जो खाना पकाएंगे किसके पैसों से पकाएंगे? अपने पैसों से पकाएं। अभी वो वारिसीन में कुछ तरका वगैरह तकसीम भी नहीं हुआ। अच्छा, वो पैसा रखा हुआ है, उसी को इस्तेमाल भी कर रहे हैं। ये जो खाना पका रहा है वो अपने पैसे से पकाए, और अगर मैयत ने जो माल छोड़ा है उसमें से खर्च करके पकाना चाहता है तो ज़रूरी है कि जितने भी वारिसीन हैं सब बालिग हों, और बालिग होने के साथ साथ सबका अक्ल होश दुरुस्त हो। इनको कहते, इसको कहते हैं आकिल बालिग होना, आकिल भी हों और बालिग भी हों, और सब ने इजाज़त दे दी हो कि ठीक है मुश्तरका माल से इस साले सवाब का इंतज़ाम किया जाए तो जायज़ है जी। और अगर कुछ लोग नाबालिग हैं तो इजाज़त भी नहीं दे सकते हैं, मुश्तरका माल से कर सकते हैं, लेकिन जो लोग बालिग हैं वो बाहमी रजामंदी से अपने हिस्से के माल से कर सकते हैं, जो नाबालिग हैं उनके माल से नहीं। अच्छा, इतनी बारीकियां हैं इसमें, इतनी बारीकियां हैं, उलमा से इसको समझना चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए। बच्चे की पैदाइश के बाद बच्चे के कान में अजान और इकामत का मसनून तरीक़ा क्या है? बच्चा पैदा हो गया तो उसे साफ़ करके कपड़े में लपेट कर मौलाना साहब के करीब कर दिया जाए, और उसका दाहिना कान मौलाना साहब के मुंह की तरफ हो, और ये कान से थोड़ा फासले पर खड़े होकर कदरे बुलंद आवाज़ से अजान दे दें, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ज़रा बुलंद आवाज़ से। जब अजान मुकम्मल हो जाए तो अब उस बच्चे की का रुख बदल दिया जाए, और उसका रुख बदल कर उसका बायां कान मौलाना साहब की तरफ से कर दें, तब ये तकबीर कान है अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, इस तरह से जल्दी जल्दी तकबीर कर दें। तो दाहिने कान में अजान और बाएं कान में तकबीर, ये कहना चाहिए। तो एक एक बार ही करना चाहिए इसको? एक साथ कर दें, एक बार अजान दे दें और एक बार तकबीर कर दें। हाँ, मतलब ये दोनों एक एक बार ही करें या तीन तीन बार करें? एक तीन बार अजान, एक बार, बार, एक बार, एक बार, एक बार काफ़ी है। अच्छा, इसमें जो मौलाना साहब जो अजान दें तो उनका रुख किबले की तरफ हो या बच्चे का रुख किबले की तरफ हो? मौलाना साहब का रुख तो किबला तरफ रहना ही चाहिए जी, और बच्चे का कान इस तरफ हो, और बच्चे का मुंह किबले की तरफ कर दे, कान को इस तरफ कर दे, थोड़ा सा घुमा दे हल्का सा जी, तो वो काफ़ी हो जाएगा जी जी। अच्छा, अभी थोड़ी देर पहले एक मुझे मैसेज आया कि एक हॉस्पिटल में बच्चे की पैदाइश हुई तो किसी दूसरे गांव से मौलाना साहब ने मोबाइल पर अजान दी और वो मोबाइल उस बच्चे के कान के करीब लगा दिया गया, तो क्या इस तरह से अजान देना दुरुस्त है? टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर दी। अगर वहाँ आसपास में कोई आलिम, कोई इमाम, कोई मुअज्जिन नहीं है, नहीं मिल रहे हैं, इसलिए ये तरीक़ा अपनाया गया, तो हम इसे नाजायज़ तो नहीं कहते, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है हर गांव में, हर इलाके में, हर अस्पताल के आसपास इमाम मुअज्जिन आलिम मिल ही जाते हैं, तो इसलिए ये जदीद फैशन इसके बारे में ना अपनाया जाए। ये एक किस्म की इबादत है, ये इसमें जिस कदर सादगी हो उसी कदर अच्छा है। वैसे हमने जो कहा वह इजाज़त है तो उसकी एक वजह है, हदीस पाक में आया है कि जब बच्चा पैदा होता है तो शैतान आकर उसको कोंचे मारता है। अंबिया किराम महफूज हैं, हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज हैं, इब्ने मरियम महफूज हैं, आम लोग जो हैं उनको शैतान कोचे मारता है। जब ये कोचे मारता है तो वो रोता है, जब वो रोता है ऐसे वक्त में अगर अजान दिया जाए तो अजान की आवाज़ सुनकर वो भागता है, शैतान भागता है, वो भाग जाता है हाँ, और बहुत दूर भागता है,
हदीस पाठ में आया है कि 36 मील दूर भागता है। 36 मील, 36 मील अल्लाह, उसे किलोमीटर आप लोग बना लीजिएगा, किलोमीटर 36 मील भागता है। उसे ये अंदाज़ा हुआ कि एक सवाल आता है कि शैतान कितनी दूर तक सुनता है, तो इस हदीस से यह मालूम हुआ कि 36 मील दूर चला जाए तो अब नहीं सुनेगा। अच्छा, ये उसकी लिमिट है। उसकी लिमिट है कि वहाँ तक पहुँच जाएगा तो नहीं सुनेगा। ओहो, तो वो पहुँचे मार कर बच्चे को रुला रहा है, तो आप अजान देकर उसको भगाइए जी। अगर आस पास में कोई साहब नहीं मिल रहे हैं जो अजान दें, इसलिए मोबाइल के जरिए अजान दे करके शैतान को भगाया जाए जी, तो एक काम तो ये हो जाएगा जी। लेकिन जो सुन्नत तरीका है जी, कि बच्चे के करीब रहकर अजान दी जाए और तकबीर कही जाए, वो सुन्नत नहीं अदा हुई। मकसद जो है शैतान को भगाना, वो तो हो गया, वो हो गया। तो चलिए ठीक है, शैतान को भगा दीजिए, बच्चा को हिफाजत हो जाए, लेकिन जैसे कोई मुअज्जिन मिल जाए उस वक्त अजान और तकबीर कहलाकर सुन्नत तरीके के मुताबिक सुन्नत भी अदा कीजिए, फिर उसको दोबारा सुन्नत तो अदा करना है। तो इस सूरत में ये भी हो सकता है कि अगर कोई उस वक्त फौरन मयसर न हो तो रिकॉर्डिंग भी लगाई जा सकती है, रिकॉर्डिंग जो होती है, रिकॉर्ड की हुई अजान। हम इसको फरोग नहीं देते हैं, फरोग नहीं देते, लेकिन शैतान को भगाने के लिए उतना कर सकते हैं, उतना कर सकते हैं। सुन्नत उससे नहीं अदा होगी, सुन्नत की अदायगी के लिए अच्छा तो मुअज्जिन को रखना पड़ेगा। क्या माँ खुद ये कर सकती है काम? कर सकती है, पास की हालत में होगी। कर सकती है जी, कर सकती है। माँ अजान दे सकती है, माँ अगर अजान देने के लायक है जी तो वो साफ सुथरी हो जाए, वो खुद ही अजान दे दे जी। घर में बच्चियाँ होती हैं, वो अजान दे सकती हैं। हाँ, मगर ये है कि औरतों को इतनी बुलंद आवाज़ से बोलना कि अजनबी मर्दों तक उनकी आवाज़ पहुँचे, ये वजह नहीं है जी। तो ज़रा पस्त आवाज़ से अजान दें, शैतान तो सुनेगा। जब वो 36 मील के करीब तो सुन लेता है, हाँ, तो वहाँ तो ज़रूर सुनेगा, सुनेगा। तो एक तरह की सुन्नत भी अदा हो जाएगी तकरीबन जी, और वो शैतान भाग भी जाएगा। हाँ, लेकिन ये ऐसा है कि कोई नेक आदमी हो तो उसके भी असरात होते हैं। हाँ, वो उसके असरात अलग होते हैं, अलग वो ज़्यादा होते हैं, बेहतर होते हैं। अच्छा, इस सिलसिले में एक चीज़ और भी, तहनीक। तहनीक, हाँ, वो क्या होती है? तहनीक ये है कि खजूर, मुँह में थोड़ी सी खजूर डाल करके उसको अच्छी तरह चबा लें, बिल्कुल बारीक हो जाए, और जब खूब बारीक हो जाए तो उसे निकाल लें और कलमे और अंगूठे से ले में ले करके और बच्चे के तालों में उसको चिपका दें। उसमें से रस निकलता रहेगा, मिठास उसको पहुंचती रहेगी, मगन रहेगा, रोएगा नहीं। अच्छा, ये पैदा होते ही करना है? हाँ, ये कर लेना चाहिए, इसको तहनीक कहते हैं। इससे बच्चे को राहत भी मिलती है, ताकत भी मिलती है, और शैतान तरफ उसकी तवज्जो नहीं होगी, वो अपने काम में लगा रहेगा, शैतान भाग जाएगा और अपने काम में लग जाएगा वो। अच्छा, ये बहुत अच्छी बात बताई आपने, माशाल्लाह, ये भी एक सुन्नत ही है। सुन्नत है। अच्छा, सरकार अलैहिस्सलाम के पास जब बच्चे लाए जाते थे तो तहनीक फरमाते थे, और तहनीक का मतलब यही है। अच्छा हज़रत, बाज़ार में अब हम जाते हैं, बहुत सारी चीज़ों पर प्राइस लिखी होती है, MRP, मैक्सिमम रिटेल प्राइस। उसका असली दाम तो हमें नहीं पता होता, लेकिन वो ज़्यादा से ज़्यादा कितने दाम पर बेच सकता है वो उस पर लिखा हुआ है, और जो जानकार लोग हैं वो जानते हैं कि इसमें कितना मुनाफा है अंदर। तो शरई तौर पर कितना मुनाफा लिया जा सकता है, कितने हिस्से उसमें मुनाफा लिया जा सकता है? शरीयत ने जो माल हलाल हो, पाक हो, उसका दाम मुकर्रर नहीं किया, लोगों को आज़ाद रखा है कि अपना माल बाहमी रजामंदी से जितने में चाहें तय करके बेच सकते हैं और ख़रीद सकते हैं, लिहाजा ये जायज़ होगा। क़ुरान पाक में है, इल्ला अन तकून तजारत तरादी मिनकुम, बाहम एक दूसरे का माल नाहक न खाओ, मगर ये कि तुम्हारी बाहमी रजामंदी का सौदा हो। तो बाहमी रजामंदी का सौदा हो तो जायज़ है। अब बाहमी रजामंदी का सौदा कितने पर हो, वो दाम क़ुरान ने नहीं मुकर्रर किया, तो ये आपके हवाले, जितने में आप लोग तय कर लेंगे उतना जायज़ व दुरुस्त होगा। मगर इस छूट की वजह से लोगों ने कुछ बेजा फ़ायदे भी उठाने शुरू कर दिए, तंगियों के वक्त में दाम बहुत बढ़ा दिया,
आम हालात में तो कोई बात नहीं है, लेकिन जब तंगी का वक्त हो और दाम बढ़ा दिया जाए तो उस वक्त जनता को, आवाम को बहुत परेशानी होती है। इसलिए फुकहा ने फरमाया कि अगर लोग तंगी के वक्त में बेजा फ़ायदा उठाते हैं तो हाकिम वक्त को चाहिए कि उसका रेट मुकर्रर कर दें, और रेट मुकर्रर कर दें फिर उस रेट से ना आगे बेचा जाए ना ख़रीदा जाए। इल्ला अन युसअल हाकिम, मगर ये कि हाकिम भाव मुकर्रर कर दे। और ये कब भाव मुकर्रर करेगा? जब लोग बदउनवानी शुरू कर दें और इस इजाज़त का बेजा फ़ायदा उठाना शुरू कर दें कि लोगों का इस्तेहसाल हो, तो उस वक्त इसकी इजाज़त दी गई है। आज का ज़माना यही है, ऐसा ही है कि अगर आम इजाज़त दे दी जाए तो लोग पता नहीं क्या क्या करेंगे, कितने दाम पर बेचेंगे, कितने दाम पर कोई ख़रीदेगा, लिहाजा उसकी कीमत उस पर लिख दी जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा इतने दाम पर बेच सकते हो, तो उसमें ख़रीदारों को भी इत्मीनान होता है, बेचने वालों को भी। उसी में भाव ताव करके कुछ कम करके खरीद देते हैं और बेच देते हैं, ये जायज़ व दुरुस्त है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। माशाल्लाह हज़रत, आजकल इतने पुरफितन हालात हैं, रोज़ नए नए फितने उठ रहे हैं और सारे लोग देख रहे हैं, छोटे बड़े सबको मालूम है। इन हालात में कहीं कहीं कुछ इंसानी तकाज़ों के तौर पर लोग एक दूसरे की मदद के लिए भी आगे आते हैं बिला तफरीक, लेकिन कुछ जगहों पर मामला ईमान का भी उसमें आ जाता है, तो इसको बैलेंस कैसे किया जाए? एक तरफ इंसानियत है, एक तरफ ईमानियत का मामला है, तो क्या ख्याल रखना चाहिए इसमें? देखिए, जहाँ तक मदद और हिफाजत की बात है, तो जिस मुल्क में भी लोग रहते हैं और उस मुल्क में कोई दस्तूर बना हुआ है, तो उस मुल्क के दस्तूर के मुताबिक हर एक को दूसरे की मदद के लिए और हिफाजत के लिए आगे बढ़ना चाहिए। इसका ताल्लुक ईमान के जाने ना जाने से नहीं होता है। इस बारे में हम तफसील करें तो बड़ी लंबी गुफ्तगू होगी, मगर मुख्तसर हम बता दें कि समाजी ज़िंदगी गुजारने के उसूल क्या हैं, इस्लाम ने क्या उसूल बताए, और आम तौर पर जो महज़ब मुल्क हैं उन मुल्कों के दस्तूर में क्या बात पाई जाती है। हमने जिन दस्तूरों का मुताला किया और क़ुरान व हदीस और फ़िक़्ह की किताबों में जो देखा, तो वो पांच चीज़ों की हिफाजत ज़रूरी होती है। वो पांचों चीज़ें क्या हैं? दीन, गिन लीजिए आप लोग, दीन, जान, अक्ल, नसब, माल। दीन, जान, अक्ल, नसब, माल, ये पांच चीज़ें समाजी ज़िंदगी में तवाज़ुन बाकी रखने के लिए, अमन व अमान बाकी रखने के लिए, फितने फसाद से महफूज रखने के लिए और चैन की ज़िंदगी गुजारने के लिए, जियो और जीने दो के उसूल पर अमल करने के लिए ज़रूरी हैं। दीन की हिफाजत मतलब क्या है? कि हर एक अपने दीन पर अमल करने में आज़ाद है, हम उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे, ना कोई हमसे छेड़छाड़ करें ना हम उससे छेड़छाड़ करें, सब आज़ाद हैं। जान की हिफाजत का मामला यह है कि किसी की भी, जिस मुल्क में हम रहते हों उस मुल्क में किसी भी कौम और किसी भी मज़हब के आदमी की जान का मसला हो और नाहक कोई उसको उसके जान पर हमला करना चाहता हो, तो हम उसकी हिफाजत के लिए आगे बढ़ेंगे, और हमारे ऊपर हो तो उसको हमारी हिफाजत के लिए आगे बढ़ना चाहिए। ये बिल्कुल मुसावात है। इस्लाम ने जो निज़ाम अदल कायम किया और दुनिया को जो निज़ाम मुसावात दिया है, नज़रिए मुसावात दिया है, उस निज़ाम अदल और नज़रिए मुसावात का ये बुनियादी दस्तूर है कि दुनिया की किसी भी मुल्क में रहते हों और किसी की जान पर हमला हो जाए तो उसकी हिफाजत करने के लिए आगे बढ़ें, चाहे वो जिस कौम से ताल्लुक़ रखता हो, जिस मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, जो लोग वहाँ हैं उनको आगे बढ़ कर उसकी हिफाजत करना चाहिए, तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। यह हुआ जान। तीसरी चीज़ है माल। अगर माल की हिफाजत का मसला है, कोई चोरी कर रहा है किसी का माल, कोई लूट रहा है, कोई गसब कर रहा है, कोई छीन रहा है, हम समझ रहे हैं कि वो ना कैसा कर रहा है, तो किसी भी कौम के साथ हो रहा हो, देखने वाले किसी भी कौम से मुतल्लिक़ हों, उनको हुक्म है कि वो आगे बढ़ें, हिफाजत करें,
उसकी हिफाजत ये सबका अपने की अपने माल की हिफाजत है। अगर लोग नहीं ऐसा करेंगे तो वैसे सूरत में क्या है, कभी उनके साथ ही मामला पेश आएगा तो वो तमाशा देखेंगे, इनके साथ मामला आएगा तो ये तमाशा देखेंगे। तो तमाशा ना देखा जाए बल्कि जालिम का हाथ रोक दिया जाए ताकि सबका माल महफूज रहे, सबकी जान महफूज रहे, सबका दीन महफूज रहे। हदीस पाक में है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनसुर अखाका जालिमन काना और मजलूमा, अपने भाई की मदद करो चाहे जालिम हो चाहे मजलूम। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह मजलूम हो तो समझ में आता है कि उसकी मदद की जाए, जालिम हो तो हम क्यों मदद करें? तो सरकार ने सातो सहन फरमाया, जालिम की मदद यह है कि उसका हाथ जुल्म से रोक दो, उसका हाथ पकड़ लो और जुल्म से उसका हाथ रोक दो, ये जालिम की मदद है। जब हाथ रोक देंगे और जुल्म नहीं करेगा तो जेल में जाने से बचेगा और डंडे खाने से बचेगा, मुकदमे से बचेगा वगैरह वगैरह बहुत चीज़ों से उसकी हिफाजत हो जाएगी, तो ये भी मदद है। अक्ल, अक्ल की हिफाजत में क्या होता है कि ऐसे न तो दिमाग पर मारा जाए और न कोई ऐसी चीज़ खाई या खिलाई जाए जिससे अक्ल ही बेकार हो जाए। जैसे शराब पीना, न शराब पिए न शराब पिलाएं, न दिमाग पर लाठी मारें न कोई चोट पहुंचाएं कि आदमी का दिमाग ही बेकार हो जाए, कि दिमाग ही से आदमी जानवरों से मुमताज़ होता है। दिमाग ही नहीं रहे तो जानवर में और इंसान में फिर कोई फ़र्क नहीं रह जाता है। तो दिमाग की हिफाजत ज़रूरी है और इसीलिए इस्लाम ने शराब को भी हराम करार दिया है। और आज तो सारी दुनिया तस्लीम करती है कि शराब बहुत ही भयंकर, ये 20 से भी ज़्यादा, 1000 से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। नसब, नसब की हिफाजत, नसब की हिफाजत के लिए इस्लाम ने निकाह को मशरू किया। जिस कौम में निकाह का जो तरीक़ा राज है उस तरीक़े पर वो अपना अमल करें मगर निकाह करें। बगैर निकाह के किसी औरत से, कोई औरत बगैर निकाह के किसी मर्द से ताल्लुक़ नहीं कायम कर सकती। उनको ताल्लुक़ कायम करना है तो आपस में अपने मज़हब के मुताबिक निकाह कर लें और जैसे चाहे उस तौर पर ज़िंदगी गुजारें, या उनकी अपनी पसंद की बात है, लेकिन निकाह उनको करना चाहिए ताकि नसब सबका महफूज रहे। नसब महफूज है, ये इतनी बड़ी बात है कि अगर जिना से कोई बच्चा पैदा हुआ तो आँख तो खोलता है दुनिया की रोशनी में, मगर सारी दुनिया उसके लिए अंधेरी होती है, तारीख होती है, क्योंकि दुनिया में उसकी कोई माँ नहीं, उसका कोई बाप नहीं, उसका कोई भाई नहीं, उसका कोई चचा नहीं, उसका कोई भतीजा नहीं, उसकी कोई बहन नहीं, उसका कोई रिश्तेदारी नहीं दुनिया में, वो बेसहारा है। ये कितना बड़ा जुर्म है कि जिना करके एक मिनट की, दो मिनट की लज्जत के लिए जिना करके अलग हो गए और एक बच्चे की ज़िंदगी हमेशा के लिए बर्बाद कर दिया। तो इस्लाम ने जिना को हराम कर दिया और नसब की हिफाजत पर जोर दिया कि अपने नसब की हिफाजत करो। और ये हुक्म सबके लिए है कि हर शख्स अपने नसब की हिफाजत करे और दूसरे के भी नसब की हिफाजत करे। अपने
तो ऐसी सूरत में सबका नसब महफूज रहेगा, सबकी जान महफूज रहेगी, सबका माल महफूज रहेगा, सबका दीन महफूज रहेगा जी। और इस्लाम ने तो ये पांचों बातें एक जगह एक साथ बयान कर दी हैं। दस्तूरों में मैंने देखा तो ये पांचों बातें हैं जी, लेकिन थोड़ा सा फैला करके मुख्तलिफ जगहों पर इनको बयान किया गया है जी। तो उन पर हम अमल करें कि नहीं, तो कुरान कहता है युअल्लज़ीन आमनू औफू बिलउकूद, ए ईमान वालों जो आज तुमने किए हैं वो पूरे करो जी। जब हमने हम किसी भी मुल्क में रहते हों वादा कर लिया कि हम इस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क के दस्तूर पर हम अमल करेंगे, तो कुरान कहता है जो वादा किया उसे पूरा करो जी, तो उसकी पाबंदी ज़रूरी हो गई। लिहाजा ऐसी सूरत में वहाँ पर रहने वाले जितने भी लोग हैं सब आपस में हमारे लिहाज से मुआहिद हुए, मुआहदा करने वाले जी। हर कौम दूसरे के लिए मुआहिद है, मुआहदा करने वाली, लिहाज सबको अपने अपने मुआहदे पर, सबको अपने मुल्क के दस्तूर पर अमल करना चाहिए। अगर अपने दस्तूर पर अमल किया जाए, अपने अद पर कायम रहा जाए, तो ये दुनिया आज भी जन्नत का मकाम बन सकती है, अमन व अमान का बेहतरीन नमूना बन सकती है। अल्लाह ताला सबको अपने किए हुए वादों पर और अपने दस्तूर पर अमल की तौफीक अता फरमाए। एक सवाल इन्वेस्टमेंट के ताल्लुक से है, पूछते हैं कि बिज़नेस में इन्वेस्टमेंट दूसरों से लेना, जो नॉन वर्किंग हो वो काम नहीं करेंगे, मैं काम करूँगा, मैं दुकान चलाऊँगा, लेकिन मुझे पैसे कोई और सप्लाई करेगा, देगा। अच्छा अच्छा हाँ, या समझो मैं जहाँ कोई बिल्डिंग बना रहा हूँ तो ज़मीन के लिए कोई इन्वेस्ट करे उसमें, अब वो काम जो होगा वो 3 साल के बाद कंप्लीट होगा, जो मुनाफा आएगा तो उसको किस तरह तकसीम किया जा सकता है, क्या उसके लिए पहले से कोई शर्त करनी होगी, या उसमें कोई सूद वाली शक्ल बनती है क्या? जैसे अगर उसने ये कहा कि 3 साल में 80% से 100% प्रॉफिट हम आपको देंगे, ये वादा करते हैं, तो ये शरण इस तरह की ये जो डील है बय है उसको जवाज़ की क्या सूरत है, या नाजायज़ होने की कोई सूरत है? ये दो बातें आपने बयान कर दी जी। एक तो ये कि एक फरीक पैसा दे, रुपए दे जी, और दूसरा फरीक काम करे। एक सिर्फ पैसा देता है और एक सिर्फ काम करता है, सीटिंग पार्टनर हो गया। हाँ, सीटिंग पार्टनर। अच्छा, सीटिंग पार्टनर इसको बोलते हैं जी। इसको फिक्र की जबान में, इस्लाम की जबान में इसको मुजारबत कहा जाता है। मुजारबत जी। मुजारबत में दो फरीक होते हैं, एक फरीक पैसा देता है, सिर्फ पैसा, काम नहीं करता जी। दूसरा फरीक काम करता है, वो पैसा नहीं देता जी। और उसमें तय ये होता है कि जो कुछ नफ़ा होगा उस नफ़े में दोनों मसलन बराबर बराबर के शरीक होंगे, 50% वो लेगा नफ़ा, 50% नफ़ा ये लेगा, और ये परसेंट कम ज़्यादा भी हो सकता है कि मसलन एक आदमी 60% नफ़ा लेगा, दूसरा आदमी 40% लेगा, ये भी हो सकता है। कम बेच जितने भी नफ़ा में कम बेच जो भी परसेंट तय हो जाए वो कर सकते हैं, हमने समझाने के लिए आधा आधा 50-50% कर दिया जी। तो इसको मुजारबत कहते हैं और ये जायज़ है जी। ये तो मुजारबत हुई और ये इस्लाम का एक जायज़ कारोबार है और बहुत ही नफ़ा बख्शी है जी। दूसरी बात आपने ये बताई कि पैसा दिया कि लो इसका काम करो और साल में हमको इतना परसेंट नफ़ा दे देना जी, तो ये तजारत में हिस्सा नहीं ले रहा है वो, और तजारत के लिए पैसा नहीं दे रहा है जी, वो पैसा कर्ज दे रहा है कि मसलन 1 लाख रुपए मुझसे ले लो, हाँ, और 5,000 रुपए सालाना मुझको नफ़ा देना, नफा दे दो। तो कर्ज देकर और कर्ज पर ये नफ़ा ले रहा है जी। कर्ज देकर कर्ज के वजह से जो नफ़ा लिया जाए उसको सूद कहते हैं जी। ये कारोबार नहीं है जी, ये कर्ज और सूद का मामला है, ये इस्लाम में नाजायज़ है, इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता जी। इस्लाम ये कहता है कि तुम 5,000 ले सकते हो जी, ज़्यादा भी ले सकते हो जी, मगर मामला थोड़ा सा बदल दो जी, मुआहदा थोड़ा सा बदल दो। ये अभी न तय करो कि हमको 5,000 चाहिए, क्योंकि हो सकता है 10,000 नफ़ा हो जाए तो जी, 20,000 नफ़ा हो जाए तो, या हो सकता है 5,000 से भी कम नफ़ा हो तो जी,
तो नुकसान भी हो सकता है और तुम्हारा फ़ायदा भी हो सकता है। तो इसमें क्या करना हो, ये तय हो कि ये पैसे लो, काम करो, जो नफ़ा होगा उस नफे में दोनों आदि आपके शरीक होंगे। अगर 10,000 का नफ़ा हुआ तो 5,000 मिलेगा, 20,000 का नफ़ा हुआ 10,000 मिल जाएगा। अच्छा अच्छा अच्छा, तो उसमें कम ज़्यादा भी नफ़े वो रख सकते हैं, कम ज़्यादा होता रहेगा शराकत। जैसे ये कहें कि नफ़ा हो गया तो 40% मेरा और 60% आपका, या 60 मेरा और 40 आपका, ये तय कर सकते हैं। ये तय कर सकते हैं। अच्छा, लेकिन वो अमाउंट तय नहीं कर सकते। अमाउंट तय नहीं कर सकते। अमाउंट तय कर देंगे तो वो सूद और कर्ज हो जाएगा, कर्ज और सूद हो जाएगा, ये नाजायज है। अच्छा अच्छा, तो बात वही है, काम वही है, लेकिन थोड़ी सूरत बदल दें जी तो फायदा मंद भी है और हलाल भी है। माशाल्लाह, तो काम वो कीजिए जो हलाल भी हो और फायदा मंद भी हो जी। क्या स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग कर सकते हैं? स्टॉक मार्केट ये जो शेयर बाजार होता है, शेयर बाजार, इसमें हमने गौर किया, कुछ पहलू इसमें गुंजाइश के तो निकलते हैं लेकिन दिल नहीं जमा, और उलमा से भी हमने इस पर गुफ्तगू की और आखिरकार इस पर इत्तेफाक हुआ कि लोगों को मना किया जाए कि इससे बचें। उसकी वजह क्या है, इसमें जो बुनियादी शेयर होते हैं वो है इक्विटी शेयर, और इक्विटी शेयर के लिए ही ये शेयर बाज़ार मशहूर है। मगर ये शेयर लिमिटेड होते हैं, मसलन हुकूमत तरफ से राहत होती है कि 5 करोड़ तक तुम कारोबार कर सकते हो, और उन्हें कारोबार करना 15 करोड़ में, तो अब 10 करोड़ कहाँ चलाएंगे? तो 5 करोड़ जो है कर्ज लेते हैं, अभी भी नहीं काम चला तो 5 करोड़ का शेयर एक वो प्रेफरेंस शेयर जारी करते हैं। तो प्रेफरेंस शेयर भी कर्ज सूद और कर्ज होता है, और कर्ज भी सूद कर्ज और सूद होता है, वो भी नाजायज़, लेकिन अलग अलग नाम से 5-5 करोड़ उन्होंने और ले लिया। तो ये लिमिटेड जो 5 करोड़ था ये अपनी जगह पे बाकी रह गया, लिमिटेड ही रह गया, महदूद ही रह गया, और 10 करोड़ इनको और भी मिल गया। अब असल मालिकान तो वही होते हैं जो इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं। जब 3 महीने में 4 महीने में जब भी उसका हिसाब होता है कंपनी का, तो हिसाब के बाद जो नफ़ा हुआ उस नफ़े में से प्रेफरेंस शेयर वालों को सूद दिया जाता है, कर्ज वालों को सूद दिया जाता है, बाकी जो बचता है वो इक्विटी शेयर वाले लेते हैं। इक्विटी शेयर तो जायज़ था, मगर जब इक्विटी शेयर वाले मुख्तलिफ नामों से कर्ज ले रहे हैं और उसको सूद दे रहे हैं, तो कर्ज लेना और सूद देना नाजायज़ है, इसलिए हम उसको नाजायज़ कहते हैं। अगर प्रेफरेंस शेयर की बात ना हो और कर्ज तमस्सुकात की भी बात ना हो, सिर्फ इक्विटी शेयर कोई कंपनी जारी करे तो वो जायज़ है, उस पर आप कारोबार कर सकते हैं। इसके लिए मज़ीद आप हजरत से बाद में पर्सनली भी मुलाकात कर सकते हैं। हाँ, कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह तफसील आपको मालूम हो जाएगी। और कुछ आप मालूमात आपके पास हो तो आप वो प्रोवाइड करें, उस पर शरई हुक्म जो होगा वो हजरत बताएंगे। हजरत, एक डॉक्टर साहब सवाल पूछ रहे हैं। अच्छा, ये IVF के जरिए प्रेगनेंसी कराना कैसा है? अच्छा, क्या है ये? ये इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, यानी जो मर्द का जो मादा मनविया है वो, और औरत का जो एग है, ओवम है, उसको बदन से बाहर किसी कल्चर्ड तजर्बागाह में, लेबोरेटरी में उसका मिलाप करा के फिर उस मादे को माँ के रहम में मुंतकिल करना, और फिर उस बच्चे की वहाँ ग्रोथ हो। अगर नुतफा शौहर और बीवी का है, बैजा बीवी का है, नुतफा शौहर का है, और अलग कहीं रख कर उसकी परवरिश की गई, तो इस हद तक तो वो जायज़ है जी कि मियाँ बीवी का मसला है जी, इसमें तो कोई कलाम नहीं है जी, कि मियाँ बीवी आपस में मिलें या उनका नुतफा और बैजा आपस में मिलें जी, ये तो जायज़ है। लेकिन औरत के रहम में, रहम से मुराद वो जगह जहाँ बच्चा परवान चढ़ता है, तरबियत पाता है जी, पलता है, बढ़ता है, औरत के रहम वो जाएगा कैसे जी? अगर खुद शौहर डॉक्टर हो तो वो कर सकता है, या औरत डॉक्टर हो तो वो कर सकती है, लेकिन मर्द डॉक्टरों के ज़रिए ये काम कराने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि अच्छा। बच्चा पैदा करना, बच्चा होना, यह ज़िंदगी कोई ऐसी मजबूरी नहीं है जिसके लिए दूसरों के सामने अपनी शर्मगाह खोली जाए, ये कोई मजबूरी नहीं है। जैसे
किसी को पेट में शरीर दर्द हो गया, डॉक्टर कहते हैं ऑपरेशन करना पड़ेगा तभी जाकर ठीक हो पाएगा, तो उनके सामने शर्मगाह खोलना खोलवाना जायज़ होगा, मजबूरी है, उसके बगैर हमारी ज़िंदगी नहीं गुजर सकती है। मगर कितने लोग हैं दुनिया में जिनके बच्चे होते ही नहीं हैं और बगैर बच्चे की वो खुश व खुर्रम हैं और आराम से जीते हैं। तो बच्चे ना होना ये कोई मजबूरी नहीं है, ज़िंदगी कोई मजबूरी नहीं, कुछ के बगैर आदमी की ज़िंदगी नहीं गुजरेगी या तंगी से गुजरेगी, मुसीबत में लगेगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो जिसके लिए कोई मजबूरी नहीं उसके लिए दूसरों के सामने शर्मगाह खोलने की इजाज़त भी नहीं है, और जिसके लिए मजबूरी होगी वहाँ इजाज़त होगी। अच्छा, एक और तरीका भी होता है जिसको सरोगेट मदर बोलते हैं, यानी नुतफा मर्द का, शोहर का, बैजा बीवी का, लेकिन रहम किसी और औरत का, यानी उस औरत का रहम जो है कमज़ोर है, वुंब उसका, उसको कैरी नहीं कर पाती और इस्कात हो जाता है, हमल गिर जाता है, तो किराए पर किसी और औरत के रहम में उसको मुंतकिल करके फिर वो बच्चा पैदा होता है तो उससे ले लेते हैं। किसी भी औरत का रहम किराए पर लेना ये नाजायज़ है। क़ुरान ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में बयान किया है, लक़द करमना बनी आदम, हमने इंसान को बनु आदम को मुकर्रम बनाया है, साहब तकरीम और साहब इज़्ज़त, लिहाजा इंसान को बेचना जायज़ नहीं, इंसान का बाल बेचना जायज़ नहीं, और इंसान का ये किराया कोई चीज़ किराए पर देना लेना ये भी जायज़ नहीं। अच्छा, हाँ, इंसान की कोई चीज़ किराए पर लेना देना ये जायज़ नहीं है, इसकी रात हम नहीं देते हैं। अच्छा, तो ये नहीं करना चाहिए, नहीं। बचना चाहिए। अच्छा, एक सवाल अल्लाह से मांगने के ताल्लुक से। अच्छा अच्छा, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, उदूनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे दुआ करो मैं कबूल करूँगा। फिर अवलिया अल्लाह से क्यों मांगते हैं? तो अल्लाह ने मना कहाँ किया है? तो इस तरह से बहुत सारी बातें जायज़ हो जाएंगी। फिर अल्लाह ने यह फरमाया है कि मुझसे मांगो मैं कबूल करूँगा, मुझसे दुआ करो मैं कबूल करूँगा, ये तो नहीं फरमाया है ना कोई दूसरे को मेरी बारगाह पे सिफारशी ना बनाओ। अच्छा, तो सिफारशी बनाते हैं, सिफारशी बनाना है। जैसे कोई ये कहे कि आप मुझे ये दे दीजिए, हाँ, किसी वली से। अच्छा, दुनिया में तो सब सबसे मांगते हैं, दुनिया में तो सब सबसे मांगते हैं। जैसे लाउड स्पीकर हमारे पास नहीं है तो हमने किसी से मांगा ना, लाउड स्पीकर ला के लगा दो। ये कुर्सी हम लोगों के पास नहीं है, किसी से मांगा ना, कुर्सियाँ ला के लगा दो और इसका किराया दे दिया जाता है। और यहाँ जो कुछ बिछा हुआ है ये किसी और के पास, हमारा तो नहीं है, किसी से मांगते हैं ना। मगर वो उससे मांगते हैं जो दे सकता हो। हाँ, तो क्या अल्लाह वाले देते हैं? हाँ, अल्लाह वाले देते हैं और बहुत देते हैं। अच्छा, वही समझना है। हाँ, अल्लाह वाले देते हैं और बहुत देते हैं। जी हाँ, मांगे जाएंगे मुंह मांगे पाएंगे, सरकार में न लाए न हाजत अगर की है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो उसका तरीका क्या? कुरान शरीफ में है, कुरान शरीफ में है। जी, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अन्फुसहुम फस्तग़फिरुल्लाह जाऊका वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू जाऊका फस्तग़फिरुल्लाह वस्तग़फर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। जी, एक ही आयत में सब कुछ जमा है। अल्लाह ताला क्या फरमाता है कि अगर लोग अपने ऊपर जुल्म करें और ये महबूब वो तुम्हारी बारगाह में आए, फिर वो अल्लाह से मगफरत तलब करें कि अल्लाह बख्श दे, और रसूल उनके लिए सिफारिश करें कि अल्लाह इसकी इनको बख्श दे, तो अल्लाह को पाएंगे तौबा करने, तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला। तो अल्लाह ताला ने एक तरफ तो ये फरमा दिया कि मुझसे दुआ करो मैं कबूल करूँगा, मगर ये भी फरमा कि रसूल तुम्हारी बारगाह में आए फिर वो मेरी बारगाह में मगफरत तलब करें और तुम उनके लिए सिफारिश करो तो मैं सिफारिश कबूल करूँगा और उनकी तौबा को कबूल करूँगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम अल्लाह से दुआ तो करते हैं मगर रसूलुल्लाह को सिफारिशी बनाते हैं, अल्लाह से दुआ तो करते हैं मगर अंबिया को सिफारिशी बनाते हैं, आप अल्लाह की बारगाह में सिफारिश कर दीजिए।
तो किस तरह मांगना चाहिए? अगर ए अल्लाह फलां वली के वसीले से या नबी के वसीले से या खातमुल मुरसलीन सैयदुल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमारी ये हाजत पूरी फरमा दी। यानी हमारा भी यही अकीदा कि हकीकी देने वाला तो अल्लाह ही अल्लाह है। जी हकीकत में देने वाला अल्लाह है जी। और दुनिया में हम अगर किसी से कुछ मांगते हैं, जरा मेरे ये काम कर दीजिए, मुझे ये दे दीजिए, तो इसलिए नहीं मांगते हैं कि वाकई देना उसके इख्तियार में है जी, बल्कि ये इस जान कर मांगते हैं, अकीदा रख कर मांगते हैं कि अल्लाह ने उसको देने की ताकत दी है, इसलिए हम उसको मांगते हैं। उससे मांगते हैं कि उसको अल्लाह ने ताकत दे रखी है जी, तो उससे मांगना गोया अल्लाह से ही मांगना है जी। जी जैसे हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तार मानते हैं, हाँ, तो अल्लाह ताला की दी हुई ताकत से मुख्तार मानते हैं, जहाँ बानी अता कर दें, भरी जन्नत हिबा कर दें, नबी मुख्तार कुल हैं, जिसको जो चाहें अता कर दें। सुभान अल्लाह जी। अभी बात हो रही थी उस सिटिंग पार्टनर की, आपने बताया मुजारबत, मुजारबत, तो एक सवाल उस पर यह है कि मुजारबत में नुकसान का उसूल क्या है? सब एक ही महफिल में तय कर लेंगे तो हम लोग की ज़रूरत क्या रह जाए, कभी मुलाकात के लिए भी तो आइए ना। ये मुजारबत का एक बाब है जो बड़ा तफसीली बाब है जी। हम तमाम बाब की बातें, मसाइल, जुज़ियात ये साथ तो नहीं बयान कर सकते हैं, यहाँ पे हम लोग जो बहुत बुनियादी बातें होती हैं उनको बयान कर देते हैं, और बाकी बातों के लिए होता है कि आप मिलिए, उसको हम समझाएँगे। नुकसान का उसूल आपने पूछ लिया तो बता देते हैं कि अगर कारोबार में नुकसान हुआ तो जिसका माल है उसका नुकसान होगा, जिसका माल है उसका नुकसान होगा जी। माल दिया है साहिब माल ने तो नुकसान ये दो तरह का होता है, कभी नुकसान नफे का होता है कि नफ़ा कम मिला तो उसमें तो दोनों ही का नुकसान हुआ, और कभी ये हुआ कि नुकसान बढ़कर असल माल तक मूड़ तक पहुंच जाता है जी, जो रासुल माल कहते हैं, मूड़ कहते हैं, असल माल कहते हैं जी। तो जिसका माल है उसी में नुकसान होगा, मुजारिब जो तजारत कर रहा है उसका तो कोई माल है ही नहीं जी, तो उसका कुछ नुकसान नहीं होगा, उसका नुकसान सिर्फ इतना होगा कि नफ़ा नहीं हुआ तो उसको कुछ मिलेगा नहीं, और जिसका माल है उसके माल में से कुछ चला जाएगा तो उसी का नुकसान होगा जिसका माल है, मुजारिब के नहीं, ताजिर का नहीं जी। जी जी चलिए, कुछ बच्चों ने एक सवाल भेजा है, बड़ी खुशी हुई देखकर कि हमारे बच्चे कॉलेज वाले स्कूल वाले इतनी फिक्र करते हैं। वो सवाल ये है कि मौसम सरमा में ठंडी के दिनों में दिन छोटा हो जाता है, तो स्कूल कॉलेज में जो बच्चे जाते हैं शाम हो जाती है और नमाज असर अदा करना उनके लिए दुश्वार हो जाता है, क्योंकि जब तक कुछ छूटते हैं तो फिर बस पकड़ना या ट्रेन पकड़ना फिर वापस आना, उतने में वो वक्त निकल जाता है और वहाँ सहूलत नहीं होती नमाज़ पढ़ने की, तो इसका क्या हल हो सकता है? ये बच्चे वज़ू बनाकर बैठे जी, वज़ू बनाकर बैठे और अपने उस्ताद से कह दें कि हमारी नमाज का वक्त ये है जी, तो वो चार पाँच मिनट के लिए मौका दे दें और चार पाँच मिनट तक में वो अपनी नमाज पूरी कर लें। अलग अलग भी पढ़ सकते हैं, जमात नहीं हो सकती है, जगह नहीं है, तो जहाँ चाहें वहीं पर वो अलग अलग तनहा तनहा अपनी नमाज पढ़ लें, चार मिनट से पाँच मिनट ज़्यादा ज़्यादा लगेगा, और फिर वो दर्स में शरीक हो जाए, या दर्स नहीं रुक रहा है तो जैसे घंटी बजे छुट्टी की, तो घंटी बजने के बाद जब और बच्चे निकल जाते हैं तो जो वज़ू वाले हैं वो पहले वहीं पर अपनी नमाज़ पढ़ लें और नमाज़ पढ़ कर के निकल जाएं, यही ना होगा तीन चार मिनट की ताखिर से लेट से निकलेंगे, तो इसमें कोई कलाम नहीं, इतना चल सकता है। तो यानी वो कोशिश करके उसको अदा ही, हाँ, वहीं अदा कर लो, उसमें माफ़ी नहीं है जी। जमात में शामिल होने के लिए तकबीर बांध ली और अत्तहियात में इमाम साहब थे, मगर बैठने से पहले इमाम ने सलाम फेर दिया, तो वो जमात में शामिल हुआ या नहीं हुआ? फिर बताइए। तकबीर कही, तकबीर तहरीमा उसने कही, जमात हो रही है, क़ादे अखीरा है, इमाम साहब तशहुद पढ़ रहे हैं, इसने अल्लाहु अकबर कहा नियत बांधकर और बैठने ही वाला था,
कि इमाम साहब ने सलाम फेर दिया, यानी उसको वो रुकन नहीं मिला और उससे पहले इमाम ने सलाम फेर दिया, लेकिन नियत बांध नहीं सका। हाँ, बैठ नहीं सका, नियत बांध ली थी उसने, तकबीर तहरीमा भी कह ली थी। तो जमात में शरीक माना जाएगा, मुकम्मल करे या फिर अपनी नमाज अलग से पढ़ ले, इसे तो किताब में देखना पड़ेगा जी। फिलहाल हमको जो समझ में आता है वो ये है कि मुक्तदी होने के लिए ज़रूरी है कि किसी रुकन में भी इमाम से शिरकत हो जाए। अच्छा, इमाम का शरीक हो जाए तो अत्तहियात में तो वो शरीक नहीं हुआ, तो इस हैसियत से देखा जाए तो उसको शरीक जमात नहीं मानेगी। लेकिन असल तहरीबा में शिरकत हो रही है जी, तो ये दलील चाहती है कि वो शरीक हो जाए जी, वो शरीक माना जाए। लेकिन इसका फैसला फिर आइंदा के लिए किताब देखने के बाद ही बता पाएंगे इंशाल्लाह। तो फिर आप हुबली तशरीफ़ ला रहे हैं? हाँ इंशाल्लाह, आइंदा हफ्ते हुबली में इज्तिमा है, आपको पता है ना, 10 और 11, तो वो वहाँ पर भी 10 को ख़वातीन का और 11 को मर्दों का इंशाल्लाह। हज़रत क़िबला मुफ्ती साहब तशरीफ़ फरमा होंगे तो इंशाल्लाह इस नशिस्त को हम वहाँ कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह। मगरिब का वक्त हो गया है तो इजाज़त चाहें।